नमस्कार ब्लैककैट न्यूज ओडिशा को आपण मानकु स्वागत जनाउछि मु अनिता। चलंतु नजर पकेबा आजिर खबर उपरे। केन्द्रापड़ा जिला आली ब्लॉक देसाई पंचायत परमानंदपुर ग्रामर सत्यरंजन दास को घरे फुलबसत निया लगी घर संपूर्ण चली जाइछि। निया को स्थानीय लोक आयत्त करने को चेष्टा करथिले मध्य सफल होई पारि नथिले। खबर पाई बिंझारपुर अग्निशम कर्मचारी पहुंची निया को किछि परिमाण रे आयत्त करने को चेष्टा करथिले। बन्या घर रे देसाई पंचायत थिबा बेले अग्निकांड घटिबा फल रे सत्यरंजन को परिवार खोला आकाश तले। ए खबर पाइबा मात्रे आली तहसीलदार तपन कुमार सेनापति सेठारे पहुंची पालो जोगाई देबा सहित सरकारी सहायता जोगाई देबाकू प्रतिश्रुति दैछंती। परमानंदपुर ग्रामर मु सत्य सुंदर दास कहूँ। आज्ञा आमर सकाल 8:30 8:20 भितर लाइन पड़े जाता। लाइन जदि पड़े जाता आम मोमबती लगे घरे मोमबती लगे मोमबती लगेला आम बाहर को आईचु रोसे होची बाहर बाहर टे थिलु से मोमबती कौन केमी गड़ी गाड़ी पड़ी बोधे से कंडे फंडे पाखे लगी टीवी लगी टीवी ब्लास्ट होगी घर लगी जामती पोड़ी पड़ी जाइए पलंग फलंग था टीवी फीवी अन्य जिन पोड़ी आरे सारे ना आसीना प्रशासन तरफ तो कौन लोक कहीं बर्तमान जाए आसीना कौन चाहिए बर्तमान वर्षा सीजन केमी कौन रही घरे तो अवस्था ना रही चांस केमी कौन कर प्रशासन आम कौन केमी व्यवस्था करूँ। 15 लोक प्रतिनिधि बलराम परिड़ा देसाई कौन कह लोक कौन आप सरकार तरफ कौन आम तो प्रशासन तहसीलदार आर सार को कहुई रास्ता आमर मानपुर पाखे बुड़ी से गाड़ी नहीं कि आसुँच पिला कहते मुझे पाल गोटे जाकि आणव जा हाँ कहले बुलिकी जावाक पड़ो से मैंने असुविधा सार को कही पाल गोटे नहीं आस सी सरकार साहाय्य जहाँ मिल आम पूर्ण मात्रा सहयोग कर। पंचायत तरफ कौन मिले पंचायत तरफ आमर माने कि आसना जहाँ एक्जिक्यूटिव अफिसर अच्छा बीडीओ अच्छा आम जन कौन पदक्षेप ने बर्तमान बन्या समय बर्तमान ये जो दुर्घटना घटी केमी परिवार रिकवरी हम रही तो जहाँ मैंने आसुँच सार मैंने आसुँच बीडीओ भी आसुँच तहसीलदार सार आसुँच से आमको निर्देश देवे आम से हिसाब से आम कम कर। सरपंच मत सका टेलीफोन कले 6टा सरी 8टा बेले जे सर ये टाइप पड़ जाइए मुझे प्रतिश्रुति देती आप व्यस्त हूँ मुझे निश्चित जी मुझे एपटे जेहेतु मानपुर दे आसोनी मोर कनिका पटे बुलिक आसती जा देखिली जहाँ विशेष जदि पड़ना तथापि जी पड़ी मुझे गोटे पॉलिथिन संगे संगे देती आर आई की कही जे आप तार स्टाटसटा नियंतु तार पटाटा नहीं था आधार कार्ड एवं तार अकाउंट नंबर नहीं था प्रिलिमिनरी रिपोर्टा प्रस्तुत करदेला सेटा मु चेष्टा करी। केन्द्रापड़ारू विभु प्रसाद महांती रिपोर्ट ब्लैककैट न्यूज ओडिशा।